First of all, I'd like to welcome the chief guest of this evening, Mr. Rajesh Shahare, Chargé d'Affaires at the Indian Embassy, Bahrain, and guest of honor, Mr. O.P. Wadhwa, the first secretary at the Indian Embassy, Bahrain, dignitaries, friends, ladies and gentlemen. Today we have a very excellent drama here, directed by none other than Mr. Percy Mistry, titled Tash Ke Patte. So hope you enjoy this evening. Before that, I'd like to call upon Mr. Ullas Karnavar, the acting general secretary of the Indian Club, on the dais, please. Thank you, Ashraf. Mr. Rajiv Sahari, the Chargé d'Affaires of the Indian Embassy, and Mr. Wadhwa, the first secretary of the Indian Embassy. Ladies and gentlemen, not taking much of your time, we are all set up for the drama to begin. But before that, with your permission, the man behind this drama and many a number of dramas at the Indian Club, a resident, a long resident of Bahrain, a member of the Indian Club for the last 10 years, has given away 11 full-length dramas. Can I call upon the President, Mr. Mohammed Maleem, to lead Mr. Rajiv Sahare onto the dais. With your permission, we'll felicitate today the man behind the dramas and dramas at the club, Mr. Percy Mistry. Ladies and gentlemen, it's high time that we give a very sincere round of applause to him and felicitate him for his undying efforts for drama at the Indian Club. I call upon Mr. Percy Mistry to step forward and receive this small memento as a token of appreciation for his efforts in the dramatic section. Mr. Rajiv Sahare to give away a small memento and felicitate Mr. Percy Mistry. Ladies and gentlemen, a sincere round of applause. The man behind dramas at the Indian Club. Let me add, such an enthusiast he is that his drawing room and his bedroom are the rehearsal places of the Indian Club dramas. Thank you, ladies and gentlemen. Before Mr. Mistry leaves, I would like him to address the gathering. Please. Good evening. At the outset, I must thank the Indian Club Executive Committee, the current as well as the previous executive committees, for affording me the forum to stage my plays. Staging a play involves a collective effort. So, okay, I might write or direct a play, but there is a host of other people who are involved. And without their support, without their motivation, without their commitment, no play would have been staged. So I really take a chance to appreciate all of them, one and all of them. I can just talk about the current play. There's one character, Mrs. Kundan Shah. She was operated on Sunday. She's still having her bandages on, and yet at the hospital theater, she wanted to rehearse the lines, and she came for all the practices. There was Shweta Joshi, May Queen this year. She has her exams on Saturday. She used to come for practice with her books and say her lines and again go back to her books. That was a commitment which we had from people. For the music, there was young Lulwa. She's always there to give my music. She was down with flu fever. She was an award winner today at the Indian school. She did not go to receive her award, but she insisted on coming here, and she's sitting behind to play the organ. Mm-hmm.
And last but not the least, in every effort of mine, the family stands by me, particularly my wife Manije. From the first place, she has been my pillar of support. And I wish to thank her for that. This play has many newcomers. They're acting for the very first time. I crave your indulgence and I would like you to give them encouragement. Of course, the central character is our ever faithful, very, very supportive friend of mine, Vicky Kamboj, who is also responsible for the sets and any and everything that happens for the play. He's there behind me. And I wish to thank Vicky Kamboj for the support. Thank you, Vicky. There was another regular which we had, Mr. Raj Sharma. He is not with us. He was there for all our plays, both he and Kalpana. We were always as a part of a team. Today, I would like, if Raj is not here, Mrs. Kalpana Raj Sharma, I would like her to introduce this play. Thank you. So, ladies and gentlemen, enjoy this evening with Tash Ke Patte. नमस्कार, इंडियन क्लब के एंटरटेनमेंट विंग की तरफ से आप सभी का स्वागत है। ताश के पत्ते, the play has been written and directed by Percy Mistry. इस नाटक की शुरुआत से पहले कुछ बातें हो जाएं। ये कहानी है मुंबई के एक आम परिवार की और किस्से हैं जो आम परिवारों में अक्सर होते रहते हैं। ये परम सुख का घर है, छोटा है, पर आज के जमाने में मुंबई में और वो भी सेंट्रल बॉम्बे में घर तो क्या, सर पर छत होना भी बड़ी बात है। थोड़ा पुराना है, पर फिर भी अच्छा खासा है। आइए इस परिवार के सदस्यों से मिलते हैं। सबसे पहले मिलिए इस घर के मुखिया से, हेड ऑफ द फैमिली। ये हैं परम सुखलाल। वैसे कुछ ही देर में आपको पता लग जाएगा कि वो कितने सुखी हैं। मकान मालिक होने के बावजूद घर के सदस्यों ने परम सुखलाल को ये कभी महसूस नहीं होने दिया कि वो इस घर के मालिक यानी मास्टर हैं। फिर परम सुख के बेडरूम को सब मास्टर बेडरूम क्यों कहते हैं? घर के लोग शायद उन्हें इस टाइटल का हकदार नहीं समझते और समझेंगे भी कैसे। भाई हुआ यूं कि जब उन्होंने यह मकान अपने पैसों से खरीदा था तब इसका अंग्रेजी नाम था पीस हेवन। परम सुख ने उसका देसी नाम रख दिया शांति सदन, पीस यानी शांति। अब यहाँ गड़बड़ हो गई। परम सुखलाल की बीवी का नाम शांति था तो मैडम शांति ने खुद अपने आप फैसला कर लिया कि नाम के मुताबिक इस घर पे हक शांति का होना चाहिए। बस अपनी मनमानी शुरू कर दी। परम सुख तो बिल्कुल साइडलाइन हो गए। वो कहते हैं ना, लाइमलाइट से डिम लाइट में आ गए। क्या करें, संसार है, चलता है, चलता रहेगा। पर परम सुख एक मैच्योर आदमी है। He realizes that it takes all kinds to make the world, and accordingly, he takes everything in his stride. And why not? जिंदगी भर नौकरी की है, अच्छी खासी पेंशन है, सेविंग्स हैं, तबीयत भी ठीक ठाक है। अब तो भाई आराम करने के दिन हैं।
आइए अब उनके परिवार के अन्य सदस्यों से परिचय कराएं। नहीं, ये काम परमसुख को ही करने दो। ये लो, पेपर आप लेके बैठे हैं। I want to read about yesterday's cricket match. चाहिए होगा तो 10 मिनट में आके ले जाना। हरिओम, मेरा पेपर और मुझे जाके लाना पड़ेगा। क्या जमाना आ गया है? ये था मेरा छोटा बेटा राजा, अब अपने आप को सचमुच का राजा समझता है। ना कोई कमाई है, ना कोई एजुकेशन। अब आप सोचते होंगे कि इसका नाम मैंने राजा क्यों रखा। नाम से फर्क क्या पड़ता है, अभी देख लेंगे आप। Look at this. Just look at this. Been looking for this mag everywhere. Where do I find it? Magazine के ऊपर ताश के पत्ते बिछा के बैठ गए। क्या? देखा आपने? अब नाम से क्या फर्क पड़ता है? नाम है इनका नम्रता, और आपने देख लिया होगा कितनी नम्रता से पेश आ रहे हैं। इस घर की बहू है, बड़ी बहू, मेरे बेटे अजय की बीवी। अजय है मेरा बड़ा बेटा, अब है। मैंने ये जूते से दांत निकालने को कहा था, कल शाम को कहा था। Darling, in a minute. Once in a blue moon I tell you to do something. So disgusting when it's not done. In a minute, अभी करता हूँ. And listen, अगर जूते पे गीला कपड़ा इस्तेमाल करो तो संभाल के करना। Make sure the shoes don't get spoiled. So be careful. Let me handle this. पिताजी? हाँ बोलो बेटे। ये बताओ, हाँ? अगर मैंने जूते पे गीला कपड़ा इस्तेमाल किया तो क्या जूते खराब हो जाएंगे? बेटे, तेरे को I told you earlier also, और जब तेरी शादी हुई थी तब भी तुझे बताया था कि जूते पाँव में अच्छे लगते हैं, सर पे नहीं। अरे पिताजी, बात ऐसी नहीं है। फिर कैसी? शादी के बाद पति पत्नी में कंपैटिबिलिटी होना बहुत जरूरी है। उनमें गिव एंड टेक होना ही चाहिए। You understand? हाँ, I understand. She gives you shit, you take the shit. बेटे, give and take, बहुत अच्छी बात है। अरे मैं ऐसे नहीं, मैं नम्रता को, I am pushing her into my way of thinking. Pushing? बेटे इससे काम नहीं चलेगा। देखो एक मिनट, ये रस्सी है, इसको अगर खींचोगे तो जहाँ चाहो ले जा सकते हो। और इसी रस्सी को try to pushing it, see what happened. देख लिया? सर पे नहीं, इधर रखो। अरे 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 अरे, सुबह हुई और ताश के पत्ते लेकर बैठ गए। अरे अरे, फिर सारा दिन क्रिकेट मैच देखने का प्रोग्राम हो जाएगा। हाँ, ये थी मेरी रानी, माय क्वीन ऑफ हार्ट्स। शांति नाम है इसका, आपने देख ही लिया होगा कितनी शांति है। हाँ डैड, अब उनको जवाब क्यों नहीं दिया? क्या अब कुछ नहीं बोल सके? अरे जवाब इसलिए नहीं दिया बेटे कि मैं एक टैक्टफुल आदमी हूँ। बच्चे, व्हाट इज टैक्ट? टैक्ट इज एन आर्ट ऑफ एक्चुअली डूइंग नथिंग व्हेन देयर इज नथिंग टू से। बोलती बंद हो गई। बोलती नहीं बंद हो गई, और मैं स्मार्ट नहीं हूँ, टैक्टफुल हूँ। बेटे, स्मार्ट और टैक्टफुल में बहुत फर्क है। स्मार्ट उसको कहते हैं कि जिसके पास सही जवाब होता है, और टैक्टफुल वो होता है जिसको मालूम है कि सही जवाब मैंने कब नहीं देना है। सिंपल। अरे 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 अरे, मैंने कहा ताश और क्रिकेट के अलावा कोई काम धंधा है भी या नहीं? ये लो, मैं हूं कि पूछे जा रही हूँ, बके जा रही हूँ, और आप ऐसे बैठे हो जैसे कुछ सुना ही नहीं दिया। हे भगवान, मेरे भाग्य में। भाग्यवान, तेरे को कितनी बार बोला है मैंने? अरे मैं बहुत अपनी इतनी ज्यादा मैंने मेहनत की है पूरी जिंदगी में, और अभी 2-3 साल से रिटायर हुआ हूँ, तो बस आई जस्ट टेक इट इजी, ताश खेल लेता हूँ, दैट्स ऑल, और बड़ी बड़ी दूर की सोचता हूँ घर में बैठ। इतना टाइम है इनको कि घड़ी देखने की भी फुर्सत नहीं है। माय डियर, लाइफ इज वेरी फनी। यू नो, जब मैं नौकरी करता था और मेरे पास टाइम की बहुत वैल्यू थी, और
मेरे को ये जब कंपनी ने बोला कि तुमको हम रिस्ट वॉच नहीं देते हैं, मैंने कहा चलो ठीक है कोई बात नहीं है, और अब मैं रिटायर हुआ हूँ, अब मुझे एक रिस्ट वॉच दिया, रिटायरमेंट गिफ्ट। रिटायर हुए और हाथ जोड़कर बैठ गए। मैंने भी इस घर के लिए कमर कस के काम किए हैं, मैं भी रिटायर होकर बैठ गई तो घर बैठे हो तो क्या हुआ, इंस्टेड ऑफ आइडलिंग अवे डू समथिंग, गिव सम थॉट्स। अरे दैट इज व्हाट आई हैव बीन डूइंग दिस डेज। अरे यार घर में बैठ के मैं बहुत दूर की सोचता हूँ प्लीज। अरे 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 कुछ सोचना ही है तो इस घर की बात सोचो। वो मैंने कब की सोच ली है? सोच लिया? हाँ हाँ सोच लिया है, और इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि मेरे बेटे और मेरी बेटी दोनों अपना वर्क खुद ढूंढेंगे। उनके फैसले पे छोड़ना है, माँ बाप की पसंद और उन बच्चों की पसंद एक ही है क्या? उन्हें जिंदगी का तजुर्बा कहाँ है? What experience they have? Experience? तुम किस experience की बात कर रही हो है? What is experience? Experience is nothing but repetition of mistakes over the period of time. Tell me one thing. तुमने सही सोच समझ के अपने यहाँ बहू लाई हो। Tell me clearly, very honestly. Are you happy with your choice? अरे माँ कोई पोछने के लिए कपड़ा मिलेगा? चल अंदर देती हूँ। मम्मी मम्मी देखो तो अभय भैया मेरे लिए लाइव कॉन्सर्ट की टिकट लाए हैं। नॉट वन नॉट टू बट फोर। वाओ अच्छी बात है। अच्छी बात है आपके लिए? अच्छी बात है माँ। आई एम टॉकिंग अबाउट रिकी मार्टिन्स लाइव कॉन्सर्ट और आप कह रही है कि अच्छी बात है? क्यों बात नहीं है? हाँ, ये कॉन्सर्ट की टिकट, ये तो कॉलेज में मेरी पॉपुलैरिटी का पासपोर्ट। विकी मार्टिन, ही सो फैंटास्टिक। ठीक है, फैंटास्टिक है। तुम जाओ और कॉलेज जाने की तैयारी करो। विकी मार्टिन, ही सो ग्रूवी मामा। ठीक है बाबा, ग्रेवी है। तुम जाओ और कॉलेज जाने की तैयारी करो। ग्रूवी मामा, ग्रूवी। ही सो ऑसम। ओके, ही इज ऑफुल। ऑसम मां, ऑसम। ओहो, जो भी हो तुम जाओ और कॉलेज जाने की तैयारी करो। तुम्हें कॉलेज की पड़ी है? मुझे ये सोचना है आई हैव फोर टिकट, किसे साथ में लेकर जाऊं? ये थी मेरी छोटी बेटी कोमल। इसकी मुझे बहुत चिंता है शादी की। इसको ना तो रोटी बनाना आता है, ना चावल आते हैं, ना दाल आती है। ये तो छोड़ो, इसको तो चाय बनाना तक नहीं आता। लेकिन फिर भी क्या करूं, शादी तो करनी है ना, बच्ची है मेरी, क्या करें, जिंदगी है, संसार है, चलता रहेगा। क्या साफ कर रहे हो बेटा? मेरे जूते साफ हो गए। अरे अब कर रहा हूँ, एक मिनट, बस एक मिनट। बेटा बहू से कह दो सफेद जूते उन्हें पहनने चाहिए जिन्हें सब चीज साफ सुथरी रखने की आदत हो। सासू जी, अभय मेरे लिए कुछ कर रहे हैं, आपको क्यों तकलीफ होती है? अभय इज माय हस्बैंड, उन्होंने मेरे लिए कुछ किया तो आपको? अभय, बहू को ऑफिस जाना है, उसके कपड़े आयन किए। आई एम गेटिंग लेट, वरना सासू जी इसका भी जवाब देती। अरे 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 बेटा, दिन ब दिन तुम्हारे बाल कितने कम हो गए। सासू जी क्या डू यू कीप अ काउंट ऑफ अभय है? हाँ, मैं सबके बाल का काउंट और अकाउंट दोनों रखती हूँ, अभय के भी और अभय के पिता के भी। देखो तो 30 साल की शादी के बाद भी उनके बाल कितने बरकरार हैं। सासू जी अभय सफर लॉस ऑफ हेयर और जिम्मेदार मैं हूँ ना सासू जी? हाँ बहू, क्योंकि शादी के बाद ही अभय के बाल गिरने शुरू हुए हैं बेचारा। अरे नम्रता, लेट मी हैंडल दिस। डोंट इंटरप्ट। कितनी बार कहा है मैं जब बात कर रही हूँ तो बीच में टपकना नहीं। और सासू जी, जिम्मेदार शायद आप भी हो सकती है। अभय जब छोटा था तब आपने कोई चीप बेकार सा हेयर ऑयल यूज किया होगा। मैं क्लास ही नहीं है, खानदान ही ऐसा हो तो। खानदान पे उतर आना जरूरी था? अरे माँ, चुप बेटा तुम। किस खानदान की बात कर रही हो तुम बहू? जैसे कि तुम्हारा खानदान तो खूब है,
शादी के पहले कहा था माँ बाप का पॉटरी का बिजनेस है, शादी के बाद पता चला मटके का गैम्बलिंग का धंधा था। खानदान की बात कर रही है। डोंट ड्रैग माई पेरेंट्स इन दिस। इन एनी केस अभी मुझे ऑफिस जाना है और आपसे बहस करने की फुर्सत नहीं है, अब है अंदर चलो। हाँ, गुड आइडिया डार्लिंग, चलो अंदर। इस तरह रोज सास बहू की तू तू में चलती रहती है, मेरा टाइम पास हो जाता है, क्या करूं, संसार है, चलता है, चलता रहेगा। मम्मी मम्मी। हाँ बेटे। About this concert ticket, I mean wrecking my brain. किसे साथ में लेके जाऊँ कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। सीधी सी बात है बेटी, तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड्स को, वो है ना वो आशा, टीना, मीना, जो भी हो। क्या? What's the use of taking them? उससे मेरा क्या फायदा होगा? यानी? अरे। What do I gain by giving tickets to those who are already my good friends? सोच रही हूँ उन्हें टिकट दूं जिससे मेरा फायदा हो। सीता और गीता जैसे कॉलेज स्टूडेंट काफी पॉपुलर है, वैसे मेरी तरफ देखते तक नहीं, लो विश तक नहीं करते। अगर मैं उन्हें टिकट दूं तो क्या फायदा ऐसी लड़कियों को टिकट दे के। भाग्यवान, तेरी जो बेटी है ना बिल्कुल पॉलिटिशियन जैसे बात करती है। यू नो इलेक्शन टिकट्स आर दे गिवन टू ए डिजर्विंग कैंडिडेट? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यू नो टिकट उसको दिए जाते हैं जिससे खुद को कुछ फायदा हो, सिंपल। जस्ट इमेजिन मॉम, अगर मैं सीता और गीता को कॉन्सर्ट की टिकट दूं तो उनकी नजरों में मैं ऊंची चढ़ जाऊंगी और तुम्हारी सही सहेलियों की नजरों में कितनी गिर जाओगी। That's also true. Problem. अब मैं क्या करूं? अभी भैया क्या हुआ भैया? आई नीड टू मोर टिकट्स। कहाँ से लाऊं? अरे द सेम प्लेस जहाँ से चार टिकट लाए थे, दो और नहीं ला सकते हो क्या? Absolutely impossible, नामुमकिन। भैया it's really important. आपने चार टिकट देके बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर दी है। Since you have created the problem, you have to resolve it as well. टिकट देके भी मैंने गुनाह किया? भैया प्लीज, ये मेरी इज्जत, ये मेरी पॉपुलैरिटी, ये मेरी प्रेस्टीज का सवाल है। भैया प्लीज, मम्मी भैया को बोलो ना मेरे लिए टिकट लाने के लिए। आजा आजा, बोलती हूँ बेटा, बोलती हूँ। भैया प्लीज। तुम लोग क्या इसको एक्सरसाइज करवाते रहोगे? लेट मी हैंडल दिस। कोमल चलो अंदर। हाँ बेटी चलो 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 अंदर। तुम किचन के बाहर ही रहो, बिना नहाए धोए मेरे किचन में पांव तक मत रखना। ठीक है भाई, चलो बाजी खेलता हूँ। डैड हाँ यार, क्या बात है? लुक एट दिस। व्हाट? सोनी का नया होम थिएटर सिस्टम देखो, डीवीडी, फ्लैट स्क्रीन, सराउंड साउंड, इट्स गॉट द वर्क्स, दैट इट्स रियली कूल। अपने टीवी को क्या हुआ? वो तो ठीक काम कर रहा है ना। अरे डैड अपना टीवी बेहद पुराना मॉडल का है, सराउंड साउंड तो छोड़ो स्टीरियो साउंड तक नहीं आती है, इट्स अ वेरी ओल्ड मॉडल डैड। बेटे मॉडल तो आते रहते हैं जाते रहते हैं, बहरीन का मार्केट है। अरे बच्चे अगर इसके साथ ही मैं रोज रोज तुम्हें नए नए टीवी खरीदता रहूं तो क्या होगा? पैसे के खर्च करने की मेरी आदत नहीं है। अरे डैड होम थिएटर इज एन एंटायरली न्यू कॉन्सेप्ट, और तुम पुराने टीवी की बात कर रहे हो, बेहद पुराना मॉडल का है डैड। बेटे पुराना टीवी निकाल के इस घर में होम थिएटर सिस्टम आना जरूरी है। मेरे बच्चे पुराने टीवी में भी वही प्रोग्राम आते हैं जो नए टीवी में। डैड तुम नहीं सुधरोगे, यू आर ग्रोइंग ओल्ड। हाँ बेटे ग्रोइंग ओल्ड
is compulsory. Growing up is optional. Mana ke, I am growing old. But mere bachche, you are not growing up. Ab ye baap bhi tumhara is ghar mein purana ho chuka hai. Ab tum kahoge ki is ghar mein naya baap lana hai. I think you are right. Kya? Is ghar ke liye tum bilkul misfit ho gaye ho. तुम्हारे आचार और विचार बिल्कुल पुराने और घटिया से लगने लगे हैं। क्यों बेटे? इरादा क्या है तुम्हारा? अरे इस बाप को घर से निकालने का इरादा है क्या? Something on those lines. वो जो मलाड में अपना फ्लैट है, माना कि छोटा है, हाँ? पर आप उसमें फिट हो जाओगे। वहां रहने क्यों नहीं चले जाते? मेरा फ्लैट और मुझे मलाड में भेज रहा है रहने के लिए। वाह बेटा वाह, भगवान करे तेरे जैसी औलाद तो हर एक माँ बाप को दे। डैड, व्हाई डोंट यू अंडरस्टैंड, तुम हम सबके लिए बोझ बन रहे हो। क्या मैं तुम्हारे लिए बोझ बन गया हूँ? अबे क्या इसी दिन के लिए पाल पोस के बड़ा किया था? फिर से इमोशनल स्टाइल में शुरू हो गए, वही पुराना घिसा पिटा इमोशनल डायलॉग माना शुरू कर दिया। अरे डैड बी प्रैक्टिकल, हम सब यहाँ अपनी लाइफ इंप्रूव करने की बात कर रहे हैं। वहाँ मलाड में तुम भी खुश, यहाँ हम भी खुश। लेट्स बी प्रैक्टिकल यार, ये बताओ मैं अगर मलाड वाले फ्लैट में चला जाता हूँ रहने के लिए, तो तुम यहाँ क्या करोगे इस घर में? क्या करूंगा? अरे ये पूरे घर की है ना रौनक बदल दूंगा, रौनक। क्यों? ये जो जमीन है पूरी इटालियन ग्रेनाइट लगवा दूंगा, और ये जो दीवारें हैं पूरा फॉरेन वॉलपेपर होगा, आर्टिफिशियल सीलिंग, कंसील्ड लाइटिंग, और ये सारा बंगर से फर्नीचर जो पड़ा है ना, पूरा रद्दी वाले को बेचकर पूरा डिजाइनर फर्नीचर लगवा दूंगा। पूरा घर सेंट्रली एयर कंडीशन होगा, इट विल बी अ कूल पैड डैड। बेटे ये तेरे कूल रिनोवेशन में किसका पैसा लगेगा? कौन खर्च करेगा? तुम्हारा बाप? और नहीं तो क्या? क्यों मुझे क्या पागल कुत्ते ने काटा है? अबे क्या मेरा दिमाग खराब हुआ है कि मैं अपने मेहनत की कमाई को तेरे इस खर्चे पे खर्च कर दूं? है फॉरगेट इट यार। अरे क्या करोगे पैसों को बैंक में रख के अचार बनाने का इरादा है क्या? सुन इधर आ, नौकरी कितने दिन से कर रहे हो और कितना कमा लेते तुम? है अबे अपना खर्चा नहीं उठा सकते तुम और चले हो हवा में महल बनाने? अरे डैड ये फालतू नौकरी तो बस टाइम पास के लिए है, और एक क्लेरिकल जॉब में वैसे भी क्या रखा है, वो कंपनी भी बिल्कुल बेकार है, बहुत प्रॉब्लम्स हैं कंपनी में। नौकरी पे ध्यान दे, नौकरी पे, और जो भी अपॉर्चुनिटी आती है ना उसको ग्रैब कर ले, तरक्की करेगा तरक्की जिंदगी में। यू आर आस्किंग मी टू स्लोली क्लाइंब अप द कॉर्पोरेट लैडर, और मैं सीधा एलिवेटर लेके टॉप फ्लोर में पहुंचने की सोचता हूँ। टॉप फ्लोर पे देखना, मौका मिलते ही एक छलांग लगाऊंगा तो कहां से कहां पहुंच जाऊंगा, जस्ट वन लीप। यानी कि तुम क्लर्क से सीधा एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनना चाहते हो? हैं बेटे मालिक की शादी, मालिक की लड़की से शादी करके क्या घर जमाई बनने का इरादा है, या फिर नंबर दो का धंधा करने का इरादा है? सुबह सुबह क्या बकवास लगा रखी है डैड। बकवास नहीं मेरे बच्चे, बकवास नहीं, जिंदगी में कमाना बहुत जरूरी है। इट इज नेसेसरी टू मेक टू एंड्स मीट। बच्चे अगर इस एंड को इस्तेमाल करके कमाओगे तो इस एंड पे खड़े हो पाओगे, समझे? खुददार बन के जियो, खुददार, बोझ बन के नहीं। डैड बिलीव मी आई विल बी रिच वन डे, कहीं ना कहीं कोई ना कोई संजोग जरूर आएगा जो मेरी तकदीर बदल देगा। वो दिन आएगा डैड, मेरा नंबर जरूर आएगा। मेरे बच्चे इस दुनिया में ना दो तरीके के लोग होते हैं, एक वो जो अपनी तकदीर खुद लिखते हैं और दूसरे जो अपनी तकदीर लिखने का ख्वाब ही देखते रहते हैं। एंड यू माय डियर राजा बिलोंग टू द सेकंड कैटेगरी। डैड एक बात बताओ, तुम इतने भाषण देते रहते हो, आर यू रियली हैप्पी विथ योर लाइफ? तुम पूरी तरह से संतुष्ट हो? हाँ पूरी तरह संतुष्ट हूँ। अरे बेटे इफ यू आर नॉट हैप्पी विद व्हाट यू हैव गॉट टुडे, इसकी क्या गारंटी है कि यू विल बी हैप्पी विद मोर टुमारो? डैड तुम नहीं सुधरोगे, यू आर रियली ग्रोइंग ओल्ड। मेरे बच्चे सुनो इधर, मेरे एक अजीज दोस्त ने कहा था कि यू आर ओल्ड only when
man the doctor says to slow down. लेकिन मुझे आज तक किसी डॉक्टर ने ऐसा नहीं कहा. तुम नहीं सुधरोगे डैड. इट्स अ शेयर वेस्ट ऑफ टाइम टॉकिंग टू यू. मुझे ऑफिस जाना है, लेट हो रहा है. हाँ बच्चे, आज तो वेस्ट ऑफ टाइम लगेगा ना बाप से बात करना, क्योंकि आज 5 तारीख है. कल जब 20 और 25 तारीख आएगी ना और जेब खाली होगी, तब तुम्हें बाप से टाइम वेस्ट नहीं लगेगा तुम्हें बिल्कुल भी. देख लूंगा मेरे बच्चे, देख लूंगा तेरे को. और सुनो, इधर आओ, वो मलाद के फ्लैट की चाबी दे के जाना, शायद मुझे जाना पड़े उधर. जाने का इरादा है या अपने उस लाडले बेटे अभय को देने का इरादा है? माई प्रॉब्लम, ये मेरा घर है. Who are you to ask me this question? मेरे पास अभी I don't have the keys right now. When I return from work, I'll hand them over to you. देखा? क्या करूं? संसार है, चलता है, चलता रहेगा. सोचा था कॉलेज जाऊं और तैयार भी हो गई. फिर सोचा कि नहीं जाऊं और कपड़े भी चेंज कर दिए. Then I change my mind again. It's so boring at home. Dad. हाँ बेटे. आप रिटायर होने के बाद दिन भर घर में कैसे बैठे रहते हो? I get so bored, totally bored. बेटे, boredom is the feeling that comes when you are too tired to do nothing and too lazy to do something. शायरी पे उतर आए. Dad, राजा गया क्या? I didn't need a lift. अरे बेटे, आधे घंटे का तो रास्ता ही है, पैदल चले जाओ. और पैदल चलना सेहत के लिए अच्छा है. और जब मैं तुम्हारी उम्र का था तो फिर से शुरू हो गए. Dad, आपके हमारे आउटलुक में काफी फर्क है. Why don't you acknowledge that? बेटे, जब मैं तुम्हारी उम्र का था ना, तो मेरे विचार भी तुम्हारे जैसे ही थे. तो 40 साल के बाद क्यों बदल गए? बताओ. मैंने जब एक 60 साल का आदमी 20 साल की नजरिए से इस दुनिया को देखे, तो आई बिलीव ही हैज वेस्टेड हिज 40 इयर्स ऑफ हिज लाइफ. बेटे, आज तजुर्बे का भी कोई मोल होता है ना. आजकल ना सब लोग लेक्चर बाजी पर उतर आते हैं, घर हो या कॉलेज. बेटे, ये तुम्हारा जो कल मैथ्स का टेस्ट हुआ था, कैसा था क्वेश्चन पेपर? क्वेश्चन पेपर तो ठीक था. आंसर पेपर में काफी गलतियां हो गई. आई मीन, क्या एक्सपेक्ट कर रही हो? पास तो हो जाओगी ना? 50-50 की थ्योरी सुनी है? जो लोग 50-50 में विश्वास करते हैं वो अक्सर 90% फेल हो जाते हैं. लो, वन मोर थ्योरी. डैड, आप एक काम क्यों नहीं कर लेते? बोलो बोलो. आप हमारे कॉलेज में एक लेक्चरर क्यों नहीं बन जाते? किताबें पकड़िए और चल पड़िए. वैसे तुम कॉलेज जा रही हो ना? जी हाँ. किताब कहाँ है तुम्हारी? किताब? हाँ. What do you do with books in the college? वहाँ थोड़ी ना कोई पढ़ता है या पढ़ाता है. क्यों, लेक्चर नहीं होते? होते हैं, होते हैं. बस ठीक है, टाइम पास के लिए ठीक है. टाइम पास? मेरे घर में जो भी सदस्य बाहर जाता है वो सिर्फ टाइम पास के लिए जाता है. मेरी बेटी कॉलेज जाती है तो टाइम पास के लिए, मेरा बेटा ऑफिस जाता है तो टाइम पास के लिए. एक उल्लू का पट्टा मैं ही हूँ जिसने पूरी जिंदगी इस घर में रह के अपने कमर तोड़ मेहनत की है. लेकिन क्या करूँ, मैं यही सोचता हूँ संसार है, चलता है, चलता रहेगा. शांति, अरे ओ शांति, जरूर उसे अपनी बहू की याद आ गई होगी. अरे रा रा रा, इतना आवाज हुआ फिर भी सुनाई नहीं दिया. अरे सुनाई तो दिया भाग्यवान, लेकिन मैं सोचता था कि तू शायद अनु मलिक के गाने सुन रही है अंदर. अब यूं ही बैठे रहोगे या कुछ करोगे भी? सासू जी, ये बात जरूर है कि हम दोनों में चिक चिकाचिक होती रहती है, पर मेरा इतना मैंने कभी आपके ऊपर कोई चीज फेंकी है? Then why have you started to wear a helmet in the house? अब ये बर्तन निकालते हो या नहीं? बर्तन निकालता हूँ. ये चांदी का बर्तन ना तुम्हारे सर पे बहुत अच्छा लग रहा है, बिल्कुल ताज के माफिक. मेरे सर पे
नहीं नहीं मैं कहां मजाक कर रहा हूं, चल अंदर चल निकालता हूं, आजा आजा अंदर आ अंदर आ। बिल्कुल पुक्कल है, दे से empty vessels make the most sound, सही है? नहीं, ये तुमने ठीक नहीं किया। मैं तुम्हारी माँ से तंग आ चुकी हूँ, आज मैं पिताजी को साफ साफ कह दूंगी, प्लीज गिव अस द मलाड फ्लैट। नहीं नहीं, इस घर से और सासू जी से दोनों से रिलीफ मिलेगी। नहीं नहीं, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी, लेट मी हैंडल दिस। मौका मिलते ही मैं माँ को मैं पिताजी से सब बात कर लूंगा, आई विल हैंडल दिस। चलो अब लेट हो रहा है, चलो चलो। आगे बेटा, कैसा रहा ऑफिस? ठीक था। बड़े थके हुए से लगते हो, ऐसा करो जाओ हाथ मुंह धो लो, कुछ खा लो। अरे खाया भी और पिया भी, आज हमारे यहाँ किसी का फेयरवेल फंक्शन था। फेयरवेल? बेटे जब मैं तुम्हारी उम्र का था ना, तो मुझे भी किसी दूसरे के फेयरवेल का बहुत इंतजार रहता था, बिकॉज आई बिलीव कि दूसरे के फेयरवेल से अपनी तरक्की का कुछ चांस ज्यादा रहता है। फिर से शुरू हो गए वही घिसे पिटे डायलॉग मारना शुरू कर दिया। ये डैड मोना का फेयरवेल था एंड शी वाज अ रिसेप्शनिस्ट, और एक रिसेप्शनिस्ट के जाने से मेरी क्या तरक्की हो सकती है? क्यों, कोई लफड़ा था क्या? अरे इट वाज अ सैड डे यार, बड़ी मस्त चीज थी, ऑफिस में टाइम पास और ऑफिस के बाद। क्यों भाई, कोई लफड़ा था क्या? नहीं डैड कोई लफड़ा नहीं, बस यूं ही कभी घूमने चले गए, कभी कॉफी शॉप में चले गए, कभी मूवी के लिए चले गए। वो कपड़े, वो परफ्यूम, वो फिगर, शी वाज अ बॉम्ब यार, शी वाज अ बॉम्ब। सिट हियर, कम कम कम। व्हाई डिड शी रिजाइन? कोई शादीवादी का चक्कर? नहीं डैड, शी इज नॉट द शादी वाली टाइप। यानी कि शी इज चालू टाइप? क्या शादी, मैरिज, व्हाई डू ऑल मेन हैव टू गेट मैरिड? इट्स सो फूलिश। अरे नॉट ऑल मेन आर फूलिश, सम ऑफ देम आर सिंगल टू। बेटे ये व्हाई डिड मोना क्विट? अरे किसी मल्टीनेशनल में डबल सैलरी वाली नौकरी मिली है। अच्छा, सैड यार, डेली मिलने का चांस गया। क्यों, अरे ऑफिस के बाद मिल सकते हो भाई। कहाँ डैड, उसका नया ऑफिस है ना सबर्ब्स में है, वो मलाड स्टेशन के आगे जो नया कॉम्प्लेक्स नहीं बना है, वहाँ पर। गुड फॉर हर, मलाड में घर, मलाड में नौकरी, नो मोर कम्यूटिंग बाय द लोकल ट्रेन्स। मलाड, दैट रिमाइंड्स मी बेटे, वो मलाड के घर की चाबी दो जरा, किधर है? डैड, आई हैव बीन थिंकिंग ऑल मॉर्निंग अबाउट द डिस्कशन वी हैड, तो मैंने सोचा कि आप तो ये घर छोड़ के जाने वाले हो नहीं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ही मलाड में जाके रहना शुरू कर दूं, नॉट एवरी डे बस कोई कोई दिन। क्योंकि वो तुम्हारी मोना मलाड में रहती है, इसलिए तुम्हें अय्याशी के लिए वो मलाड का फ्लैट चाहिए। अरे मैं नहीं देने वाला हूँ तेरे को फ्लैट तेरी अय्याशी के लिए, क्या समझ रखा है तूने अपने को? है समझ गया समझ गया, अपने उस लाडले अभय के लिए रखा है। यस, पर मैं भी तो आपका बेटा हूँ, सोच लो। सोच लिया सोच लिया। बाप बेटे क्या गपशप कर रहे हो, क्या बताया आपने बाप को, किस बारे में सोचना है उन्हें, जरा हम भी तो सुने। अरे ये तुम्हारा लाडला जो है ना, ये मलाड वाले फ्लैट में जाके अकेला रहना चाहता है। क्यों बे, यहाँ क्या तकलीफ है कि तुझे मलाड में जाके रहना है? शायद अपनी माँ की किचकिच नहीं बर्दाश्त कर पाता है, से शांति चाहिए, शांति नाम की माता जी नहीं, शांति, पीस। अगर तुम मुझसे इतनी तंग आ गई हो तो तुम भी क्यों नहीं अलग हो जाती? मेरा तो बस चलता तो कब की, मैं तो कब से अभय को कह रही हूँ। अरे लेट मी हैंडल दिस, मैंने कहा ना आई विल हैंडल दिस।
अरे अरे कोमल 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 क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ कोई पीछे पड़ा है कोई तंग कर रहा है Tell me, I'll knock the daylights out of him. बताओ क्या हुआ? अरे अरे let me handle this. ये एक लड़की इतनी घबराई हुई है और तुम सब लोगों के गिद्ध की तरह उसके पीछे पड़ गए बस पूछते ही जा रहे हो क्या हुआ क्या हुआ बेचारी इतनी डरी हुई है इसको ये क्या सवाल पूछने हैं क्या हुआ क्या हुआ Let me handle. चलो देखते हैं तुम कैसे हैंडल करते हो कोमल देखो मैं तुम्हारा भाई हूं बड़ा भाई वो जो है तुम्हारी माता जी है जो तुम्हें बेहद प्यार करती है और ये तुम्हारे पिताजी हैं अबे कोई अजनबी है कि साथ घर वालों का इनको करा रहे हो अरे लेट मी हैंडल दिस कोमल हम तुम्हारी सेफ्टी और तुम्हारी खुशी के लिए कुछ भी कर सकते हैं अब ये बताओ क्या हुआ अब पके जा रहा है एक एक आदमी कुछ कह रही है When I was returning from the coaching class now I saw a man following me मैं तेज चली वो भी तेज चला मैं और तेज चली वो भी और तेज चला अरे तेज चलते चलते रुक जाना था अरे इडियट वो कोमल से टकरा नहीं जाता एक्चुअली मैं रुकी वो भी रुका फिर उसने आंख मारी तेरी तो फुल फुल अच्छा नहीं नहीं क्या करता है बच्ची है क्या बच्ची मैं देन आई रन हां दैट रिमाइंड्स मी ऑफ अ जोक अ मैन वाज चेसिंग अ नन द नन हॉल्टेड शी रेज्ड हर हैबिट द मैन ड्रॉप्ड हिज पैंट्स ओह But the nun escaped. How? Because she could run faster with her clothes up than the man with his pants down. अरे पगले राजा, ये जोक सुनने सुनाने का वक्त नहीं है। बेटी, तुम भागी। फिर क्या हुआ? मैं भाग के सीधा घर आ गई। अरे, तुमने उसे देखा? Did you see him? कैसा था वो हरामी? गोरा? काला? ना तो वो गोरा था, ना तो वो काला था, पर चिकना है। अरे वो कदमे कैसा था ऊंचा या तो ना तो वो लंबा था ना तो वो छोटा था 5 feet 7.5 की हाइट थी पर हैंडसम है जवान था क्या 24 का है अगले महीने 25 का होने वाला है बर्थडे है ना उसका अरे बेटे उसका नाम क्या था वैसे उसका नाम विक्रम है हाँ? उसको घर वाले प्यार से विक्की बुलाते हैं अरे एक आदमी बीच रास्ते में पीछे पड़ गया तुम एक पल रुकी और उसके बारे में इतना सारा मालूम कर लिया ओ ये माँ जो है ना कभी कभी उनकी ट्यूबलाइट चमकती है थोड़ी देर से तो भी अब ये बताओ लड़का पसंद है क्या करता है अरे कुछ करता भी है या फिर अपने राजा जैसा हयाश है हाँ हाँ बस बीच में मुझे घसीट लिया चार्टर्ड अकाउंटेंट है खुद की प्रैक्टिस भी शुरू किया उसने खुददार है खुददार मेरी तरह बेटी तुम उसे कैसे पहचानती हो अरे मेरी सहेली है ना आशा कोचिंग क्लास में उसका भाई है ऑल डे लॉन्ग शी कीप ऑन सिंगिंग हर ब्रदर्स प्रेजेस मुझे बहुत बोलती है मेरे भाई से मेल जोल बढ़ाओ बढ़ाया पर मेरी हिम्मत नहीं होती क्यों अगर लड़का पसंद है तो उसे मिलने में क्या हर्ज है नहीं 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 पहले आप लोग विक्रम और उसके घर वालों से मिल लो फिर आप लोग की जो पसंद हो मेरी पसंद वाह बेटी वाह इसे कहते हैं खानदानी लड़की और एक मेरी बहू है जी मुझे मालूम है आप तीर किस दिशा में उड़ा रही हो अब है अभी यहाँ मेरा दम घुटता है मैं एक पल भी यहाँ नहीं रहना चाहती हूँ लेट मी हैंडल दिस डार्लिंग हैंडल चलो चलो अंदर हैंडल इट हैंडल बेटे तुम ऐसा करो अपनी अपनी दोस्त से बात करो अरे डैड लेट मी हैंडल इट नाउ मैं पूरी जितनी इंक्वायरी करनी है वो मैं खुद कर लूंगा विक्की विक्की के नाना दादा चाचा पापा सब की कोई जरूरत नहीं ये हमारा काम है सुनिए जी हाँ जी आप उन्हें बुलाइए उन्हें उनको क्यों मैं तो उनकी पूरी फैमिली को बुलाऊंगा अब सब लोग जाओ हाथ मुंह धो लो
मैं डिनर का बंदोबस्त करती हूँ। कोमल बेटे, डोंट वरी, वी विल टेक केयर ऑफ यू एंड वी आर प्राउड ऑफ यू बेटे। हाँ, आखिर कोमल बेटी किसकी है? मेरी। लो सुन लो, जब कोमल एग्जाम में फेल हो जाती है तो बेटी मेरी, और जब वो पास हो जाती है तो बेटी इनकी। हाँ, मेरी बेटी है क्योंकि मैंने उसे जन्म दिया है। तुमने उसे जन्म दिया है, लेकिन इनिशियल कंट्रीब्यूशन किसका था? क्या? 9 महीने मेरे पेट में पली है, तब जाके इस दुनिया में आई है। पेप्सी की वेंडिंग मशीन देखी है? हाँ। वो अपने पेट में ना, अपने अंदर पेप्सी को ठंडा करने के लिए कितनी देर रखती है? एंड इफ आई पुट अप ए कॉइन देयर एंड टेक आउट वन पेप्सी फ्रॉम द वेंडिंग मशीन, पेप्सी किसकी हुई? पेप्सी वाले की या मेरी? ओह माय गॉड, आप दोनों बच्चों जैसे लड़ रहे हो। मॉम एंड डैड, मैं आप दोनों की बेटी हूँ। आई लव यू बोथ। ये अच्छी बात है, चलो बेटी। बहुत डायलॉग बोल लिया। अगर कोमल की शादी हो जाएगी तो इसे हम लव मैरिज कहेंगे या अरेंज मैरिज? अरे कुछ भी कहें, क्या फर्क पड़ता है, संसार है, चलता है, चलता रहेगा। अब है बेटा, नम्रता बेटी जरा आओ ना, तुमसे बात करनी है कुछ। Now is the time. Are you going to talk or should I? Let me handle this. I will handle this. बेटे बहू को बोलने दो। बोलो बेटे क्या बात है, बहुत दिन से कुछ कहना चाह रही है बेचारी, बोलने दो उसको। पिताजी हाँ, अब बात ऐसी है ना, पहले मैं कुंवारा था। हाँ। फिर मेरी शादी हुई। हाँ, हुई। भगवान ने चाहा तो बच्चे भी होंगे। अब पहले आप कुंवारे थे। बिल्कुल था। फिर आपकी शादी हुई। हाँ, हुई। फिर आपके बच्चे हुए। बिल्कुल हुए। पहले आपके पिताजी कुंवारे थे। अब उनकी भी शादी हुई, फिर उनके भी बच्चे हुए। Why can't you ever come to the point? वरना मैं नहीं, let me handle this. No. Not this time. बहू तुम बताओ क्या बात है, बोलो। पिताजी, I respect you like my own father. हाँ, कभी-कभी कुछ बोल देती हूँ, but I have a genuine affection for you. बेहद respect. Believe me, ये सच है. पर सासुजी, she's a different kettle of fish altogether. बेटे नम्रता, मैं जानता हूँ, और ये भी जानता हूँ कि इस परिवार में क्या हो रहा है। मगर मेरे बच्चे, तुम शांति की बातों का बुरा मत माना करो। वो तुम्हें उतना ही प्यार करती है जितना कि मैं। बस फर्क सिर्फ इतना है कि वो बेचारी कह नहीं पाती। I don't believe that. Not one bit. हर बात में ताना, हर मौका मिलने पर टोकना, सहने की भी लिमिट होती है। बेटे, सहन शक्ति से काम लो। इस दुनिया में सहन शक्ति भी कोई चीज है, प्लीज फॉर गॉड सेक। ये सास बहू का जो चक्कर है ना, ये जन्मों जन्मांतर से चलता आ रहा है, ये अभी की बात नहीं है, और चलता रहेगा। और चलता रहेगा। हाँ, चलता रहेगा। पिताजी, इसका कोई उपाय तो होना चाहिए। बेटे कुछ बीमारी ऐसी होती हैं जिनका कोई उपाय नहीं होता। जैसे कि एक मरीज डॉक्टर के पास जाता है, सर्दी से बड़ा परेशान है, डॉक्टर बोलता है नो प्रॉब्लम, एवरीथिंग विल बी ऑल राइट, इट इज जस्ट ए कॉमन कोल्ड। करेक्ट, कॉमन
कोल्ड, पर जब हमें कोल्ड हो जाता है तब भी हम डॉक्टर के पास जाते हैं और कहते हैं, डॉक्टर इसका कोई उपाय है? यही मेरे मरीज ने किया, डॉक्टर के पास गया, पूछा कि उपाय है। सर्दी का मौसम था, डॉक्टर ने कहा भैया कपड़े उतारो, ठंडे पानी में डुबकी लगा लो। अरे माय गॉड, उसको तो निमोनिया हो जाएगा। मेरे डॉक्टर ने भी यही कहा कि निमोनिया का इलाज है मेरे पास, कोमल कोल्ड का इलाज नहीं है। तो ये जो अपने सास बहू की तूतू मैमे है ना बेटे, ये कोमल कोल्ड जैसी है जिसकी कोई ही भी दवाई नहीं है। ये एक चिंगारी है, सुलगती रहती है, अगर इसे थोड़ी हवा दो तो ये शोला बन जाती है निमोनिया की तरह। इसलिए मेरे बच्चे धीरज से काम लो, सब मामला ठंडा पड़ जाएगा एक ना एक दिन। कब? या तो सासू जी में कोई सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है या तो देयर समथिंग लैकिंग इन मी। माय डियर्स, हेनरी फोर्ड ने कहा था कि नो वन इन दिस वर्ल्ड कैन मेक यू फील इंफीरियर विदाउट योर परमिशन। और मेरे बच्चे, इस दिमाग से इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की सोच निकाल दो। करेक्ट, सिंपल। पिताजी, सासू जी एंड आई, वी जस्ट डोंट शेयर द राइट केमिस्ट्री, नेवर विल। आई एम डिटरमिंड, आई डोंट वांट टू मेक लाइफ मिजरेबल फॉर बोथ ऑफ अस। मैं इस घर में अभी नहीं रहना चाहती। अरे लेट मी हैंडल दिस। पिताजी, अगर आप आज्ञा दे तो, अगर आपकी परमिशन हो तो हम आपके मलाड वाले फ्लैट में जाके रहना चाहते हैं। तू मलाड के फ्लैट में रहेगा? चलो ठीक है, तो तुम मलाड के फ्लैट में रहना चाहते हो। इतनी छोटी सी बात का तुमने बड़े इतना बड़ा फैसला ले लिया, वाह, इट्स नॉट गुड, आई एम टेंस। पिताजी, हाँ बेटे, हमने आपको मलाड वाले फ्लैट के बारे में कहा और आप है कि ताश खेलना चालू कर दिए। बेटे, whenever I deal this pack of cards, हमेशा अलग अलग पत्ते आते हैं। सोचो कि अगर तुम्हारे पास सब पत्ते अच्छे आ जाएं और तुम बाजी जीत भी जाओ तो इट्स नो बिग डील, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन हमेशा ऐसा होता नहीं, हमेशा अच्छे पत्ते नहीं आते, अच्छे पत्तों के साथ कुछ खराब पत्ते भी आ जाते हैं। और अगर अच्छे पत्ते ना होने के बावजूद भी जो बाजी जीत जाए वही असली खिलाड़ी कहलाता है। पिताजी, हम मलाड वाले फ्लैट के बारे में बात कर रहे हैं, आप बेटे, व्हाट इज लाइफ? लाइफ इज जस्ट लाइक ए पैक ऑफ दिस कार्ड। जिंदगी, जिंदगी एक ताश का खेल ही तो है बच्चे। खुश, गम, ये सब एक ताश का खेल ही तो है बेटे। हमारे परिवार में, हर परिवार में, हर सदस्य में कोई ना रोक टोक तो चलती ही रहती है, और अगर हम उससे डर के एक दूसरे से लड़ने लगे तो कोई मायना नहीं रह जाता रहने का। बेटे, अगर मैं तुम्हारी माँ से झगड़ा करके या वो मुझसे झगड़ा करके घर से चली जाती या फिर मैं उससे झगड़ा करके उसको घर से निकाल देता, देन वी वुड हैव नॉट रिमेन टुगेदर। इसलिए मेरे बच्चे इधर आओ, देखो सोचने और समझाने से सब मुश्किलें हल हो जाती हैं। मैंने सासू जी को समझने और समझाने की बहुत कोशिश की, प्यार से कहा, सासू जी आप अपने जबान पर काबू रखें। जानते हो सासू जी ने मुझे क्या कहा? क्या कहा बेटे? भगवान ने मुझे जबान दी है इस्तेमाल करने के लिए, लिफाफे चिपकाने के लिए नहीं। मेरे बच्चे, जबान, मुंह, कान, आंख, नाक, इसके अलावा भी भगवान ने हमें एक सहन शक्ति दी है। मानती हूँ, बहुत सासू जी इज जस्ट टू मच, बहुत सह लिया और नहीं सहा जाता हूँ। विल यू आल्सो से समथिंग और जस्ट कीप नॉडिंग योर हेड ऑल द टाइम? अरे पिताजी, लेट मी हैंडल दिस। पिताजी, बात ऐसी है ना कि हाँ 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 जानता हूँ कैसी बात है बेटे।
काश के तुम मेरे दिल की बात समझ पाते। जब मैंने ये मकान लिया था ना, कितने अरमान थे मेरे, कितने ख्वाब देखे थे कि मेरा एक बहुत बड़ा परिवार होगा और रिटायरमेंट होने के बाद मैं अपने पोते पोतियों के साथ खेलूंगा। लेकिन कुछ नहीं, नथिंग, क्या करें, संसार है, चलता है, चलता रहेगा। पिताजी, मलाड वाले फ्लैट के बारे में आपने क्या सोचा? यानी के यू आर एडामेंट? हाँ पिताजी, वी आर एडामेंट। ओके, तुम्हें मलाड वाला फ्लैट चाहिए? दिल नहीं मानता मेरा, बट मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ। लेकिन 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 मेरी कुछ शर्तें हैं। आई हैव सम कंडीशंस। अरे क्या भाड़ा देना होगा? अरे बेटे, तुम मुझे क्या भाड़ा दोगे? और मैं तुमसे भाड़ा लेके क्या कोई महल खड़ा कर लूंगा? लेकिन बेटे, तुम इस तरह झगड़ा करके शांति के साथ इस घर से नहीं जाना। एक जबान में ना एक कड़वा स्वाद रह जाता है, दैट्स ऑल। हाँ, इंग्लिश में एक कहावत है, इफ यू वॉन्ट टू डिस्ट्रॉय योर एनिमी, मेक हिम योर फ्रेंड। अगर दुश्मन का नाश करना, मैं इंग्लिश समझती हूँ पिताजी, I'll try. ओके बेटा, ओके, थैंक यू, गो अहेड। गजब है पिताजी, आप जिस तरह औरत की साइकोलॉजी को समझ जाते हैं, मैं तो औरत को कभी इस तरह समझ नहीं पाता। पिताजी ये बताओ, आपने कभी जिंदगी में have you ever failed to understand a woman? Yes. Twice. Only twice? Twice. Once before marriage, once after marriage. लेकिन क्या करूं बच्चे, संसार है, चलता है, चलता रहेगा। Arthritis. अब है सासू जी ने ये ग्लव्स क्यों पहन रखे हैं? Does she intend to commit a murder? कुछ कहा? हाय, ये आर्थराइटिस। अरे नम्रता, याद है ना तुमने पिताजी को कल क्या वादा किया है, और फिर ये सब बोल दिया। चलो अंदर। तुम जाओ, मैं आती हूँ। सासू जी, व्हाट आर यू लुकिंग फॉर? मेरी मेडिसिन्स कहाँ है? ये आर्थराइटिस मेरी जान ले लेगा। बहू, मैं जब भी पानी में हाथ डालती हूँ जान निकल जाती है मेरी। But why do you have to put your hands in the water? सुबह से नल गया था, अब पानी आया है, बर्तन धो के पानी भरना है। आप किचन में ना जाइए, I'll clean the vessels, मैं पानी भर दूंगी। कपड़े भी धोने हैं। Don't worry, I'll wash the clothes also. नहीं नहीं, तुम साबुन का पूरा डिब्बा खाली कर दोगी। सासू जी, आप बताएंगे उतना ही साबुन डालूंगी। But please, you don't put your hands in the water. और आपकी arthritis की medicines कहीं bedroom में तो नहीं है? वही, यहीं कहीं रखी थी। हे भगवान। ये लो, बैठिए, मैं पानी लेके आती हूँ। मैं पानी लेके आती हूँ।
अरे ये दवाई लेके तुम यहाँ क्या बैठी हो? यहाँ बैठो। हाँ, क्या हुआ? बहू की तबीयत ठीक नहीं है। Something is mentally wrong with her. क्या हुआ? हंस क्या रहे हो? बहू की दिमागी हालत कुछ ठीक नहीं है। यकीन ही नहीं होता कि अचानक इतनी अच्छी तरह से क्यों पेश आ रही है। पता नहीं ये परिवर्तन कितने दिन तक चलेगा। भाग्यवान, अगर तुम अपनी जबान पे काबू रखोगी ना तो ये परिवर्तन शायद हमेशा के लिए हो जाएगा। ना जाने क्यों जब भी वो मेरे सामने आती है मैं कुछ भी भला बुरा बक देती हूँ, पर वैसे मुझे कोई नफरत नहीं है। शायद बहू के और मेरे सितारे नहीं जम रहे हैं। भाग्यवान, ये जो सितारे हैं ना इनकी दशा भी बदलती रहती है। ओके श्योर। और आई एम श्योर कि तुम्हारे और बहू के सितारे भी एक दिन बदल जाएंगे, देख लेना, एवरीथिंग विल बी ऑल राइट। ओके, ठीक है ठीक है। डिनर को टाइम लगेगा तो आगे। अरे डिनर तैयार हो गया? ये नम्रता कहाँ है? पानी आया है, भर रही है और कपड़े भी धोने हैं, डिनर को टाइम लगेगा। अरे पिताजी, यू आर अ मैजिशियन, यू आर अ मिरेकल वर्कर, जादूगर हो एब्सोल्युटली। डैड, मम्मी से बात की आपने अबाउट द मलाड फ्लैट? अरे यार, अरे मलाड वाला फ्लैट डैड, मैं देख लूं। मुझे वहां जाके रहना है डैड। अरे राजा जाके रहेगा पिताजी। राजा? तू मलाड वाले फ्लैट में रहेगा? यस, राजा मलाड वाले फ्लैट में रहेगा। अरे यार इतना बड़ा हो गया है मगर इसका बचपना और नादानी नहीं गई अभी तक। विद एक्सपीरियंस ही विल ग्रो। ये मेरा हुक्म है कि राजा मलाड के फ्लैट में रहेगा। क्या? राजा मलाड वाले फ्लैट में राजा अकेला रहेगा? यस। तुम्हारे दिमाग को भी ना क्या हो गया है? ये मेरा फैसला है। पता नहीं आज सबको घर में क्या हो गया है, कोई ग्रहण चल रहा है क्या? अगर है तो दे दान छोटे ग्रहण। ये मेरा हुक्म है कि राजा मलाड वाले फ्लैट में रहेगा और इसे कोई नहीं बदल सकता, कोई नहीं। राजा को यह हुक्म मंजूर नहीं है। क्या तुझे नहीं जाना? तो देख मैं ये फ्लैट आधा को दे दूंगा, देख ले इसी वक्त मेरे को बता, जल्दी जल्दी फटाफट दे दो अभय को, जाने दो दे दो। ये मेरे घर में ना हमेशा उल्टी गंगा बहती है, सुन लिया? ओके, सो डिसाइडेड नाउ है अभय नम्रता, तुम दोनों जाओ और मलाड में जाने की तैयारी करो। ओके, इसी वक्त, अभी। ये मेरा फैसला है और मुझे कुछ नहीं सुनना है। क्यों नहीं सुनना है? मेरा भी इस घर में हक बनता है, समझे? मेरा बेटा अभय वो भी यहीं रहेगा और मेरी बहू भी यहीं रहेगी। बहू के बिना ये घर कितना सोना सोना लगता है। जरा सोचो, जब मैं बीमार पड़ती हूँ तो बहू कितनी काम आती है। वो चली जाएगी तो सारे घर का काम मुझे अकेले ही करना पड़ेगा, और अगर नौकरानी रखी तो सैलरी देनी पड़ेगी। क्या? What does she take me for? For unpaid maid servant? बेटे नम्रता, तुम अंदर जाओ और जाके तैयारी करो, जाओ। अभय तुम भी अंदर जाओ, राजा तुम भी, और भाग्यवान तुम भी। आज पता नहीं क्या हो गया है सबको। क्या हो गया? संसार है भाई, चलता है, चलता रहेगा।
It's so late in the night. Anything bugging you, Dad? बहुत परेशान नजर आ रहे हो. क्या बात है, Dad? तुम्हारे पिताजी संसार के उसूल और रीति रिवाज नहीं समझते. अरे मैं तुम्हारे संसार के उसूल और रीति रिवाज सब समझता हूँ. But I have my principles. I do not wish to compromise, okay? Principles? Yes. Compromise? Yeah. किस चीज का? What's the matter? कल कोमल के बात करने विक्की के पिताजी आना चाहते हैं. हैं? ये कब तय हुआ? विक्की के पिता ने तुम्हारे पिताजी से आज बात की. उन्होंने कहा विक्की को पढ़ाया लिखाया सीए बनाया ऑफिस के लिए प्रैक्टिस दिलवाया. तो क्या हुआ? वो तो हर बाप का फर्ज बनता है. विक्की के पिता ने कहा कि उनकी कुछ मांगे हैं, तो इसके बारे में बात करनी है. ओके, लेट हिम कम, बात कर लो. बात करने में क्या हर्ज है? अरे वो दहेज की मांग कर रहे हैं, दहेज की. उल्लू का पठा, बात नहीं समझा तो बात का मतलब नहीं समझता. अरे वो दहेज के अलावा और क्या मांग कर सकते हैं? बिना जाने बिना सुने आप लोगों ने कैसे तय कर लिया कि वो दहेज की बात करेंगे? तुम्हारे पिताजी को दहेज देना नहीं है, उसूलों के खिलाफ है. अरे जब मैंने बेटे की शादी में दहेज नहीं लिया तो बेटी की शादी में क्यों दूं? देना पड़ता है, हर इज्जतदार परिवार देता है. लेकिन मेरा जमीन नहीं मानता, मेरा जमीन नहीं मानता. आई वुड नॉट लाइक टू कॉम्प्रोमाइज. ओके, अरे दहेज मांगने तो दो, फिर डिस्कस करेंगे. लेट्स क्रॉस द ब्रिजेस व्हेन वी गेट टू देम. अभी से परेशान होने की क्या जरूरत है? अरे पगले, उन्होंने पूछा दहेज में क्या दोगे तो वी हैड टू बी प्रिपेयर्ड. ओके, चल राजा दरवाजा खोल, कोई आया. कौन? भाभी जी, क्या हुआ भाभी? बहू क्यों रो रही हो? क्या हुआ मेरे अभय को? क्या हुआ? क्या हुआ अभय को? क्या हुआ? Something has happened to Abhay. He has a lafda. नहीं नहीं, मेरा अभय ऐसा नहीं हो सकता. Impossible, impossible. ये राजा ऐसा लफड़ा जरूर कर सकता है, लेकिन अभय? Why? Never, never. भाभी बोलो क्या हुआ? घुसपुस? अरे कोई स्ट्रेंजर भी तो हो सकती है, लुकिंग फॉर सम डायरेक्शन और समथिंग. नो वे, शाम से फोन आने लगे थे. आई पिक अप द फोन एंड शी वुड पुट इट डाउन. इट हैपेंड 5-6 टाइम्स. देन इन द नाइट द डोरबेल रैंग एंड अभय वेंट. अभय दरवाजे पर गया, दोनों नीचे उतरे. अरे भाभी जी, तुम फिर अभय ने ऑटो बुलाया, बिठाया एंड सेंड हर अवे. नहीं नहीं बेटी, चुप करो, चुप करो, चुप करो. मिसअंडरस्टैंडिंग. ये मलाट की हवा ही कुछ ऐसी है, लफड़े वाला माहौल है. डैड. हाँ बेटे. थैंक गॉड के आप नहीं गए मलाट में रहने के लिए, वरना आज मम्मी के रोने के दिन आते. मैं नहीं मानती, कुछ भी हो मैं नहीं मानती. मेरा अभय ऐसा नहीं है, अभय ऐसा नहीं कर सकता. नाम मत लो उसका, मैं एक पल भी उसके साथ नहीं रहना चाहती हूँ. I hate him, I hate him, I hate him. ओके ओके बेटे, ये भी घर तुम्हारा ही है. नम्रता, ओ कौन हो तुम? पता नहीं. हाँ बस तुम इसको अंदर लेके जाओ. चलो चलो, भूल गए, मुझे भी भूल गए. हेरा, अभय, what the hell's the matter with you? ये क्या लफड़ा है तुम्हारा? ए, आवाज नीचे कर. I am your elder brother. You have no right to ask me anything. और ये लफड़ा? कमीने, माँ हूँ तेरी. मेरा तो हक बनता है, बोल. अरे तू शराब पी के आया है? नालायक, शराब और औरत? औरत?
Yes. Women are the cause of all problem on planet Earth. रामायण में देखो लंका जला दी, महाभारत में देखो भाइयों में झगड़ा करवा दिया। अरे पुरानी बात छोड़ो, आज का बात करो। आज का वो अपना प्रधानमंत्री जी है, महिला ने उसकी हालत खराब कर दी। दिल्ली में सोनिया की, बंगाल में ममता बन, यूपी में मायावती और तमिलनाडु में जया अम्मा। आई और अबे आम आदमी और ऐसी तू करता है और बदनाम औरतों को करता है क्या? इसीलिए तुझे मलाड का फ्लैट दिया था अय्याशी करने के लिए? अय्याश? यस। हाँ आवारा मैं? यस। अरे नाले मैं नहीं, ये तुम्हारा राजा। राजा ग्रेट। हाँ फर्स्ट यू ब्लेम द वुमेन, नाउ इट्स माय टर्न। हाँ अरे बेटे पहले अपनी तरफ देख, अपनी तरफ, फिर दूसरे को ऊपर कीचड़ उछाल। नहीं बात नहीं, करता है नहीं राजा, इट्स ऑल योर फॉल्ट। वो तुम्हारी वो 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 मोना मोना। हाँ मोना आहिस्ता। अबे आहिस्ता, यू आर ड्रंक, अभी चल के सो जाओ, कल सुबह बात करेंगे। क्यों भाई कल क्यों, आज क्यों नहीं और अभी क्यों नहीं, इसी वक्त? हाँ ओल्ड मैन इज राइट, अब भी बात करेंगे। अरे कहा ना डैड कर, बात अभी करेंगे, अभी अभी। हाँ बोलो भाई बोलो, क्या बात है? ये राजा की या रानी है ना? नहीं नहीं, उसकी एक गर्लफ्रेंड। हाँ उसका नाम मोना। मालूम है मलाड में रहती है। आगे बोलो। पहचानते हो? अरे तुम्हारा भी मोना के साथ लफड़ा है? अरे जब बाप नहीं दोनों कह रहा था। आगे बोल क्या बात है? ये मोना कौन है? अरे तुम नहीं जानती, फादर जानता है और राजा को भी मालूम है। लिसन, 10 o'clock, डिंग डोंग डिंग डोंग, डोरबेल। मैंने दरवाजा खोला, अरे वाह सेक्स बॉम्ब्स, हिपस्टर साड़ी ब्लाउज, अरे क्या मस्ती। नहीं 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 वो तुम थी। अरे तुम नहीं। अरे तुम अंदर जाओ ना, अरे बात करने दो भाई। तुम नहीं यार, उसका वो बात करने का स्टाइल है, वो ये वैसे ही बात। राजा बीच में मत बोल, वो 2-4 पैक पी गए एकदम। तुम मैंने राजा तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? राजा तुमने किसी और लड़की को मलाड के फ्लैट में रखा है? नहीं ऐसा उसने कहा। राजा व्हाई डोंट यू पिक अप द फोन? वो फोन क्यों उठाती है? राजा तुमने फोन क्यों नहीं उठाया? नहीं ऐसा उसने कहा। उसे कह देते कि तुम राजा नहीं हो। अरे मैंने उसको वही कहा, बट शी वेंट ऑन and on like a broken record. राजा तुमने मुझे धोखा क्यों दिया? राजा who is the other girl? फिर मैंने उसको समझाया, पटाया और रिक्शा में बैठा के भेज दिया। साला मेरे माल को हाथ लगाया, पटाया, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे हैं। अरे यू आर द कॉज ऑफ ऑल दिस ट्रबल, तूने सबको परेशान करके रखा है, तू जस्ट गो। हाँ मेरे बेटा। फिर मैं अंदर गया एकदम हैरान परेशान, और अंदर गया तो मेरी वाली का रिकॉर्ड चल। राजा वो लड़की कौन थी? उसके साथ तुम्हारा क्या रिलेशन है? राजा तुमने ये सब क्यों किया? मुझमें क्या कमी है? अरे उसे कह देते कि कोई सेल्स वुमन थी। अरे मैंने नम्रता से वही कहा, लेकिन रात को 10 बजे के बाद जा रही है। कौन आएगा है? कौन आएगा? अरे नम्रता ने भी मुझको वही कहा। फिर
अरे दो चार कस्में खा के कह देते कि तुम्हारा उस लड़की से कोई रिश्ता नहीं है। अरे मैंने नम्रता से वही कहा। कौन कसम मानेगा, अगर मैं वहाँ होती तो जो भी हाथ में था वो लेके मारती। हाँ नम्रता ने भी वही किया। उसके हाथ में एक फ्लावर वाज था, लिया और सीधा मिसाइल की तरह फेंक दिया। तो तुमने क्या किया, उसे रोका क्यों नहीं? अरे ताकि और मार पड़े। मैंने आई एम स्टूपिड बट नॉट दैट स्टूपिड। मैंने दरवाजा बंद किया और सीधा भाग गया। स्टूपिड, तू एक औरत के मार से बचने के लिए भागा? और क्या करता बेचारा, अरे अभय नाम है इसका, अभय। यहाँ क्यों नहीं आ गया? अरे शराब के अड्डे पे गया इसलिए। हाँ आई वॉज लैकिंग इन कॉन्फिडेंस। मैंने शराब के अड्डे पे जाके दो चार पैग मारा और देखो कैसे चूहे से शेर बन गया। अरे तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम यहाँ भी पहुंच गए? नहीं नहीं बहू, अभय का कोई कसूर नहीं, कोई कसूर नहीं। दिस आशिक आवारा इज टू बी ब्लेम। भाभी जी मैं बताता हूँ तुम्हें, अभय बिल्कुल बेकसूर है। वो लड़की मोना थी, शी वॉज वर्किंग विथ मी, कई दिनों का चक्कर था। एंड जस्ट लाइक अभय मेंशन, शी वॉज अ सेक्स बॉम्ब, बहुत चालू चीज थी। डर लगने लगा था इसलिए पिछले कुछ हफ्तों से आई वॉज ट्राइंग टू अवॉइड हर। मोना वहां से गुजर रही होगी, फ्लैट्स की लाइट देखकर लगा होगा कि आई एम देयर। यानी कि तू मेरे फ्लैट का राजा को बोलने दो ना। अरे बस वही, मोना वहां से गुजर रही होगी, फ्लैट में तुम्हें देखकर लगा होगा कि आई एम हैविंग एन अफेयर विद सम अदर लेडी, और शी मस्ट हैव गॉट जेलस तो फ्लैट के ऊपर चढ़ गई, यानी फ्लैट में आ गई। तो अभय भैया ने उसको समझा के पटा के ऑटो में भेज दिया। ओ तैयार करो जाओ। राजा आई एम वार्निंग यू। क्या स्टाइल है, क्या अदा है, क्या रुआब है। डैड कल जब विक्की के डैडी आएंगे ना बातचीत करने के लिए तो अभय को ही मामला निपटाने देना, ठंडा कर देगा, वो दहेज की बात ही करना भूल जाएंगे। ओके, ओके। कौन मेरी बहन की शादी के लिए दहेज मांग रहा है, लाओ मेरे सामने। देखा डैड देखा, जस्ट लुक एट द कॉन्फिडेंस, वी आर विटनेसिंग अ न्यू अभय। कॉन्फिडेंस है न्यू अभय। अरे जब सुबह उठेगा ना और रात की पीयू शराब उतरेगी, ये कॉन्फिडेंस भी उतर जाएगा। अब तुम अंदर जाओ, अभय तुम भी अंदर जाओ, और मुझे ठंडे दिमाग से सोचने दो कि अगर दहेज का सवाल उठा तो क्या जवाब देना। अरे तुम लोग वापस आ गए। When the men of the house are discussing something important, women must not come into the room. Hey, Namrata, अंदर जाओ, अंदर जाओ। Hey, hey, तुम भी अंदर जाओ, तुम भी अंदर जाओ। अरे हम मर्दों को बात करने दो जरा। हाँ। क्या मर्दों मर्दों लगा रखा है तुमने? कोमल जितनी तुम्हारी बेटी है, उतनी ही मेरी बेटी है। उसके भविष्य के बारे में सोचने का जितना तुम मर्दों का हक बनता है, उतना ही हम औरतों के भी बनता है, समझे? शांति। नम्रता यही रहेगी, हम सब घर वाले हैं और फैसला करने का हमें पूरा हक है। शांति तुम ठीक कहती हो। शांति मैं तुम्हें हुक्म देता हूं कि तुम और नम्रता तुम दोनों ने डिसाइड करना है कि दहेज देना है या नहीं, और ये मेरा हुक्म है और मेरा हुक्म पालन करना तुम्हारा कर्तव्य है। तुम मुझे हुक्म चलाने वाले होते कौन हो? क्यों दहेज के बारे में हमारी गर्दन काटने पर तुले हुए हो? पैसों का मामला है, तुम मर्द लोग ही समझो। बड़े आए हुक्म चलाने वाले। मैं अंदर चलती हूँ। नम्रता चलो अंदर। देखा इस घर में हमेशा उल्टी गंगा बहती है। क्या करें, संसार है, चलता है, चलता रहेगा, चलता रहेगा।
सच दस के तो यू लुकिंग ब्यूटीफुल यू लुकिंग कूल सिस राजा कहाँ है बाजार गया है आना चाहिए आप अभी तक तैयार नहीं हुए अरे मैंने क्या कपड़े नहीं पहने राजा कहाँ गया अभी तक आया क्यों नहीं आ जाएगा आगे लो आ गया सब सामान ले आए हाँ हाँ ले आए ड्रिंक सब तैयार हो गए अबे तुम तैयार नहीं हुए अरे क्या मैंने कपड़े नहीं पहने ड्रिंक्स ले आए अरे कोल्ड ड्रिंक्स और बियर दोनों का बंदोबस्त किया है अरे नो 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 डोंट टॉक अबाउट बियर डोंट इवन ऑफर देम विकी और उसके घर वाले बियर या शराब इसी चीज को छूते तक नहीं नो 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 यू शुड हैव मेंशनड दैट अर्लियर चलो एनीवे मेरे और अभय के काम आएगी स्पेशली अभय After a few drinks, you must see Abhay Bhaiya's confidence level. You are too much. Raja, you have spoiled Abhay. Komal, what a lovely dress. Thank you. But this lipstick shade is not matching. Why don't you go inside and make it a little darker before they come? Okay. Abhay, abhi tak tum tayar nahi hue? Arey, Mem saab. मैं दूसरी शादी करने के लिए नहीं बैठा और देखना दे आर कमिंग टू सी द दुल्हन दूल्हे को देखने नहीं आ रहे कपड़े कपड़े चलो सब तैयार हो गए नम्रता ये अभय अभी तक तैयार नहीं हुआ अरे एक और आदमी ने मेरे कपड़े के बारे में कहा तो मैं कपड़े फाड़ के चड्डी में आ जाऊंगा वो लोग आते ही होंगे राजा तुम आ गए अच्छा हुआ नम्रता अब भाई तैयार नहीं हुआ अरे नहीं मम्मी नहीं वरना दो मिनट में कपड़े भी फाड़ के चड्डी में आ जाएगा कैसा लग रहा हूं मैं फिल्म स्टार के जैसे देवानंद की तरह देवानंद पंटोस का देवानंद छुट्टी कर दी इसने स्वागत है आपका वेरी स्ट्रेंज मैं परम सुखलाल कोमल का पिता ये शांति देवी कोमल की माता जी और मेरा बड़ा बेटा अब है मेरी बहू नमस्ते नम्रता और ये मेरा छोटा सा मुन्ना सा राजा बेटा एंड नाउ आई विल कॉल कोमल कोमल हु इज शी जस्ट गिव मी द कीज ऑफ द लॉकर्स ड्रॉयर्स एंड कबोर्ड घर में कितना कैश रखा है मैडम हाउ मच ज्वेलरी डू यू हैव बोलो बोलो अरे अच्छा ससुर ढूंढा दहेज मांगने वालों के बारे में तो सुना था आज देख भी लिया एक्सक्यूज मी आई विल टेल यू एवरीथिंग देखो दहेज लेने में और देने में हम बिल्कुल विश्वास नहीं करते ओ डावरी हु इज आस्किंग फॉर डावरी जस्ट गिव मी हिज नेम एंड एड्रेस अरे बाबा You are asking for dowry. Oh, sab log pagal hai. This is a madhouse. Just give me the keys. Keys? Ye to baap ka maal hai. Look, mister, I am Dixit. And I am from the income tax department. And I have a warrant to search your premises. Income tax? अरे बाबा मेरी ये नंबर दो की कमाई नहीं है ये मेरे खून पसीने की कमाई है अरे let me handle अरे मिस्टर शेट दीक्षित मिस्टर व्हाटएवर सिटी में भी
ये आप गलत एड्रेस पे आ गए। नहीं नहीं नहीं, ये परम सुख लाल का घर है, नॉट सम महाशिवा लिंगम। ये घर में कोई लिंगम विंगम नहीं है। और देखो ये एड्रेस भी गलत है, यहां लिखा है 420 लालू मार्ग, नॉट 420 यादव मार्ग। बिग मिस्टेक, सॉरी, बिग मिस्टेक, सॉरी सॉरी सॉरी। आज शुभ अवसर पे ये मनुष्य इनकम टैक्स वाला कहां से टपक पड़ा? नो, लेट मी हैंडल। गिव मी योर पासपोर्ट, सीपीआर, आइडेंटिटी कार्ड, राशन कार्ड, क्रेडिट कार्ड, एनी कार्ड यू हैव। हाँ चलो ठीक है, तुम अंदर आ सकते हो। स्ट्रेंज, आइए आइए आइए, शांति सदन में आपका स्वागत है। स्ट्रेंज, मैं परम सुख लाल, कोमल का पिता। नमस्ते। ये शांति देवी, कोमल की माता जी। ये मेरा बड़ा बेटा अभय, बड़ी बहू नम्रता, और ये मेरा छोटा सा मोटा सा राजा बेटा। शांति, मेरा कोमल को तो बुलाओ। अभी लाई। कोमल से तो आप मिल ही चुके होंगे ना? नहीं। हाँ, अबे ये तूने सब चेक किया था ना, वही है ना? हाँ, the business card says से दम सुखलाल। अरे तुम कोमल को नहीं जानते? Well, you see, पहचानता हूँ। आशा एंड कोमल आर सच थिक फ्रेंड्स। कोमल के बारे में बहुत कुछ सुना है, विक्की से भी, और दस गुना इसकी बहन आशा से भी। आई हैव सीन कोमल्स फोटो, बट इट विल बी द फर्स्ट टाइम आई एम मीटिंग हर इन पर्सन। स्ट्रेंज, स्ट्रेंज। एनीवे, बैठिए बैठिए, वेलकम है आपका, वेलकम। थैंक यू। और कोमल का जी भर के इंटरव्यू लीजिए और देख लीजिए कि ये शादी के लायक है या नहीं। नहीं नहीं, दैट इज नॉट माई जॉब। शादी मैं नहीं, मेरा बेटा कर रहा है। विकीज चॉइस इज माई चॉइस। कोमल जो भी है, जैसी भी है, वो मेरे घर में मेरी बेटी बनकर आएगी। माई वाइफ एंड आई विल ट्रीट हर एज आवर ओन डॉटर। ये हमारी खुश नसीबी है कि वो आपके परिवार में बेटी बनके जाएगी। हमने कोमल को बड़े ही लाड प्यार से पाला है। Naturally, naturally, हमने भी आशा को बड़े लाड प्यार से पाला है। I have fulfilled every desire. I spent a lot over my children. You know, Asha, she's my pet doll. Uh-huh. And Vicky is my very nice boy. Uh-huh. I have seen, अक्सर विक्की नाम के लड़के बहुत ही इंटेलिजेंट होते हैं और शानदार होते हैं। और ये है कि मुझे पूरी उम्मीद है, आई हैव हर्ड अबाउट योर विक्की अ लॉट, और मुझे पूरी उम्मीद है कि कोमल की और विक्की की जोड़ी बहुत अच्छी रहेगी। सेम हियर, आवर होल फैमिली इज वेरी हैप्पी अबाउट दिस रिलेशनशिप, यू नो, एंड दैट्स द रीजन व्हाई आई एम हियर। यू सी, Dhan Sukh Lal is a businessman, and Dhan Sukh Lal does not like to mince words. Agar saaf saaf keh dun to, main yahan kuch mangne aaya. Arey, Mr. Dhan Sukh Lal, dekhe, jab meri shaadi hui thi, to humne Namrata ke parents se ek paisa bhi dowry mein nahi liya tha. Not a dime in dahej. Haan. नम्रता के पिता ने बहुत जबरदस्ती की, पर हमने साफ साफ मना कर दिया। हाँ, पिताजी ने ऑन प्रिंसिपल बिल्कुल दहेज लेने से मना कर दिया था। ओह, दैट्स वेरी नाइस परम शुक्ला कि आपने कुछ भी दहेज नहीं लिया। दौलत क्या चीज है, हमें अच्छी बहू मिली वही काफी है, लाखों में एक है मेरी बहू। दैट्स ट्रू भाई साहब, as I mentioned before, मैं तो साफ साफ बात करना चाहता हूँ। व्यापारी जो ठहरा, as a businessman, I believe in one principle, एक हाथ से दो, दूसरे हाथ से लो। लेकिन अंकल, आपको कहा ना, पिताजी on principle does not believe in dowry। ओहो,
why are you all going on and on about dowry? Dahej. Arey bhai, main dahej mein nahi manta. But Mr. Param Sukhlal, हमें आपसे एक चीज जरूर मांगनी. क्या? Why are you perspiring? मैं तुम्हारे सुपुत्र राजा को अपना दामाद बनाना चाहता हूँ. I will be very happy, immensely happy to have your Raja as my son-in-law. You see, Komal had been singing praises about Raja. इतनी तारीफ की कि पूछो मत. And Asha confided to her mother saying, if ever I get married, it will be with Raja. वो शादी करेगी सिर्फ राजा से. कोमल, आशा, that plum pudding? अरे हाँ वही मोटी सी, हेल्दी सी, जॉली सी. And the best thing about it, वो मेरी सहेली है. She's my friend. लेकिन अंकल, मेरी उम्र ही क्या है? मैं तो एक छोटा सा, नन्ना सा, प्यारा सा राजा हूँ. Don't you think I'm too young to get married? बेटे, you see, I'm getting old. Vicky is very busy running his own CA firm. As age advances, it will be very nice to have a Jamai Raja to run my old business. Give me a helping hand. The earlier, the better. But sooner or later, he will have to run my whole business. But there is no hurry. Koi zabardasti nahi hai. Param Sukhlal, haan ji, soch samajh kar jawab dijiyega. Arey, sochna isme kya hai? अरे जिस घर में मेरी बेटी बहू बन के जा रही है, अगर उसी घर की बेटी मेरे घर में बहू बन के आए तो इसमें सोचने की क्या बात है? ये तो बहुत अच्छी बात है. क्यों शांति, ठीक है ना? बिल्कुल. हेलो, मैं तो इस रिश्ते से बहुत ही खुश हूँ. हेलो हेलो, आप जिस राजा की शादी की बात कर रहे हैं, doesn't that Raja get a chance to make that decision? Of course, why not? वे राजा, let me handle this. राजा, शादी वो लड्डू है जो खाए वो पछताए, जो ना खाए वो भी पछताए. Under the present circumstances, तुम्हें लड्डू खाई लेना चाहिए. मैं तुम्हारी तरफ से हाँ कर दूँ, राजा की तरफ से हाँ है. एक मिनट, मैं एक चीज पूछूं. बेटी, तुमने इनके हाथ में एक चिट्ठी दी थी, क्या मैं जान सकती हूँ उसमें क्या लिखा था? अरे कुछ नहीं मामा. I will tell you. चिट्ठी में लिखा था, अंकल अगर आपने एक पैसे भी दहेज में मांगा तो आशा की कसम मैं ये शादी हर कीमत पे नहीं करूंगी. नहीं बेटी, मैं दहेज में नहीं मानता. I do not subscribe to dowry system. So, Mr. Param Sukhlal, हाँ जी, shall I take the answer to be yes? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बात पक्की समझो. लेकिन शादी तो मुझे करनी है, मेरी राय तो पूछो. हाँ हाँ, कौन मना कर रहा है? If it is Komal's choice, तो उसकी सहेली अच्छी ही होनी चाहिए, उसका खानदान भी अच्छा ही होना चाहिए. Very kind of you, young lady. अरे राजा, जब नॉर्मली किसी लड़की के बारे में बात होती तो तुम कैसे उछल पड़ते, और आज जब तुम्हारी खुद की शादी के बारे में बात हो रही है तुम शर्मा रहे हो. Out of all the people, you, राजा की तरफ से हाँ है. अरे लेकिन शादी तो मुझे करनी है, मेरी राय तो पूछो. अरे बेटे, तेरी राय क्या पूछनी? अरे whatever is happening is for your good. This gentleman is offering an escalator for you. अरे बेटे, सीधा ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, चढ़ जाओगे ऊपर, इसलिए स्टेयरकेस से जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी. और बेटे, तुमने ही तो कहा था कि तुम सीधा ऊपर पहुंचना चाहते हो, अब ऊपर पहुंचने का टाइम आ गया है. हाँ कहते बेटे, हाँ. शादी, मेरी शादी? डोंट वरी बेटा, हो जाएगी, तेरी शादी भी हो जाएगी. हो राजा, और शैल आई कॉल यू माय जमाई राजा? आई एम वेरी हैप्पी. हाँ, ऑल इज वेल, द
that and smash. क्या करें, संसार है, चलता है, चलता है। Lights off. Miss my view, they took it off. It's okay. Hello. This was Tash Ke Patte. Now I'd like to take the opportunity of the people who made it possible. First, the people behind the stage. May I call upon Lulwa Zulfikar. She handled the music. Lulwa. Backstage, Sneha. And a family member, a production controller, Freya Mistry. The cast, I'd like to, normally I do it the other way around. This time I'd like to start with. Where is it? Okay, we'll start with Raja Asif. He has been a newcomer, first time on stage. Alefia Noble, again, first time on stage. Kundan Shah, Kundan Shah. Rajkumar. The Sasurji. Manoj Pillai, he also handled the light and sound at the rear. Zulfikar Ali Moiz. Shweta Joshi, her first appearance on stage. She has been on stage, but first time as an actress. And last but not the least, Vicky Kamboj. Give him a big hand. Thank you, everybody. Thanks for being here. It was a pleasure performing. Bye. Anybody?